पानी हमें मिल नहीं रहा है। और ऐसा कुछ जंगल है, जंगल देखो टोटली ऊपर है। चलो सो पानी ढूंढते ढूंढते हम इतना नीचे आ गए हैं और हमें यहाँ पे पूरी बर्फ़ मिल चुकी है। कहाँ है पानी? होता है बस पहले एक्चुअली ज़्यादा होता था पानी है ना, तो ऊपर होता था। अब नहीं लगते, बरसात हुई ना इसको वजह से सारा गिर गया, नहीं तो उस साइड था पिछले बार ना। हाथ की हाल है। सो फाइनली माउंटेन्स का पानी नाइस, वेरी नाइस, एज इफ आई एम फिल्मिंग मैन वर्सेस वाइल्ड। एंड ये सारे लकड़ियाँ इकट्ठी कर रहे हैं क्योंकि हमें बनानी है मैगी इसमें, और ब्रेकफास्ट हमने किया नहीं अभी तक और मैगी बनाते हैं अभी। बोतल ऊपर वाले रखना। इसको सीधे करा था। ये मैं कितने के दिन देता हूँ आपको? ये सेल होते हैं चलने को होता है भी बहुत ही ज़्यादा ये क्रश हो। पकड़ पार पेन हो गया मैं होगा ये वाला लकड़ी सब्जी रह गई है। वो निकला ही निकला अंशु लेखा इसको मसा चला दिन दिखाने ठीक है। क्या बात क्या बात क्या बात क्या है मैं नहीं हो रहा भाई जानते गड्ढे से वन तक
सो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड कर रहा हूँ एंड इस टाइम हम नीचे की साइड को वापस जा रहे हैं एंड हमने पैकिंग वगैरह कर ली है सारी, यहाँ पे सारे पैकिंग वगैरह कर रहे हैं एंड बस अब नीचे साइड को उतर रहे हैं। सो मैं यहाँ ही पे ब्लॉग एंड कर रहा हूँ, आगे मैं कुछ भी शूट नहीं करना चाहता क्योंकि मेरे फ़ोन की हो गई है मेमोरी फुल। और सो आज का ब्लॉग यहीं तक था। सो स्टे ट्यून्ड फॉर मोर वीडियोज़ एंड आई विल कीप यू गाइस पोस्टेड।